हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम त्रिलोक योगी है और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इट्स फैक्ट वर्ल्ड। तो मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ सोनी के होम थिएटर्स के बारे में। सोनी SA-D14 मॉडल VS इन्फिनिटी JBL ओक्टाबेस 410 4.1 चैनल मल्टीमीडिया स्पीकर का बटल ग्राउंड करने जा रहा हूँ और साथ में इन्फिनिटी ओक्टाबेस की अनबॉक्सिंग करते हैं। पिछली वीडियो में सोनी के SA-D14 मॉडल की अनबॉक्सिंग की थी। इन्फिनिटी की बात करें तो 200 वाट पिक आउट के साथ आता है, जबकि सोनी SA-D14 80 वाट आउटपुट के साथ आता है। इन्फिनिटी 4.1 चैनल स्पीकर सिस्टम और सोनी भी 4.1 चैनल स्पीकर के साथ मिलता है। इन्फिनिटी की एक खास बात, इसमें मूवी, म्यूजिक और गेम अलग अलग मोड के साथ आनंद ले सकते हैं। और इनके सबवूफर की बात करें तो इन्फिनिटी 7 kg का और SA-D14 मॉडल 5 kg के सबवूफर के साथ आता है। सोनी की तरह ही इसमें भी बहुत ही ज़बरदस्त पैकिंग के साथ आते हैं रिमोट कंट्रोल, और इसकी जो भी वायर होती है जो स्पीकर्स की या फिर मोबाइल से कनेक्ट करने की, वो भी अच्छी तरीके से पैकिंग आती है पॉलीथीन में। और ये इसके साथ जो मल्टीमीडिया स्पीकर्स के बॉक्स हैं 4 और एक बड़े वाला सबवूफर, इनकी भी ज़बरदस्त पैकिंग आती है सोनी की तरह ही। ये बहुत ही बढ़िया मटेरियल से हैं वैसे सोनी की तरह ही, क्योंकि इसके भी आगे जो मटेरियल लगा है वो सोनी की तरह ही। जो जाली लगी है लोहे की, बहुत ही मजबूत, और आगे का जो प्लास्टिक मटेरियल कितना सुंदर दिख रहा है। और ये 4 इसके साथ 6 टाइम स्पीकर्स, रिमोट कंट्रोल और मोबाइल से कनेक्ट करने की जो वायर, और ये पीछे 6 टाइम स्पीकर्स की जो वायर यहाँ पे कनेक्ट की जाती है। और जो एयरवेज का जो होल रखा है वो इसका पीछे की साइड में है, सोनी के आगे की साइड में है। तो जो ये लोहे का मटेरियल लगा हुआ है वो बहुत ही ज़बरदस्त, देखिए कितना मजबूत है। और इसके साथ जो 4 6 टाइम स्पीकर हैं वो भी थोड़ी बड़े वाले साइज़ में है। सोनी के हिसाब से देखें तो ये भी जो सबवूफर का जो बड़े वाला बॉक्स है वो भी सोनी से थोड़ा बड़ा है, क्योंकि वेट में भी इन दोनों में फ़र्क है। और ये 7 kg का है, और सोनी का जो SA-D14 मॉडल का जो सबवूफर है वो 5 kg का है। और इसमें जो लाइटिंग दी गई है वो बहुत ही ज़बरदस्त है दोस्तों, देख लीजिए। ये जैसे ही ऑन होगा इसकी लाइटिंग ऑटोमेटिक ही ऑन हो जाएगी। और आज हम इन दोनों का कंपैरिजन तो करने जा रही हैं दोस्तों। तो आपको कौन से वाला बढ़िया लगे ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। इन दोनों की म्यूजिक क्वालिटी और बेस और जो क्लैरिटी है उन सब का आज कंपैरिजन होगा, तो आप ज़रूर बताना। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं एंड लेट्स गो। Without boarding pass, couldn't catch me, I'll be moving fast. There ain't no stopping us. Fly without boarding pass, couldn't catch me, I'll be moving fast. Call me if you
Round 3. It's all about humanity. About humanity. It's all about humanity. Round 4. Didn't even get to cross. तो चलिए दोस्तों, दोनों के बैटल ग्राउंड में आपको पता चल ही गया होगा कि कौन सा बेटर रहेगा। कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लेना, क्योंकि ताकि आने वाली वीडियो सबसे पहले